सनलाइट में देखते ही आपको छींक आ जाती है। इसको कहते हैं फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। ये एक जेनेटिक क्वर्क है जो अराउंड 20-30% लोगों में होता है। बेसिकली जब तेज लाइट आंख की नर्व्स को स्टिमुलेट करती है तो वो सिग्नल्स थोड़ा मिक्सअप हो जाते हैं ट्रिगेमिनल नर्व के साथ, जो कि हमारी नाक को कंट्रोल करती है। रिजल्ट, अ सडन स्नीज। इसको कोई हार्मफुल प्रॉब्लम मत समझिए, ये सिर्फ एक हार्मलेस रिफ्लेक्स है। साइंस कहता है कि ये एक छोटा सा ग्लिच है हमारे नर्वस सिस्टम का, बट डेफिनेटली एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो आपको अगले धूप वाले दिन याद आएगा।